So after the structure, we have studied the structure of the enzymes, right? After the structure, the factors that which affect the activity of the enzyme we have studied. Now coming to the next is the types of the enzymes, that is the classification of the enzymes depending upon its activity, depending upon what is the role of the enzyme. The enzymes have been given the names of. The different categories have been provided and they have been given the names of the different types of the enzymes are given the names. So there is a usual nomenclature for all the enzymes namings, that is usually, but in not all the cases, but usually the enzymes, they have the suffix as ases, A-S-E-S. ठीक है, तो नॉमेनक्लेचर में आपको एज वर्ड जो है वो यूजुअली मिलेगा यहाँ पे एंजाइम्स में. सो द वेरी फर्स्ट कैटेगरी ऑफ द एंजाइम्स आर ऑक्सीडो रिडक्टेजेस, रिडक्टेजेस है ना, ऑक्सीडो रिडक्टेजेस. एजेस मैंने बोला इसका यूजुअल एक सफिक्स आपको मिलता है, दैट इज ऑफ द एंजाइम्स. ठीक है, ऑक्सीडो मीन्स इट इज गोइंग टू अंडर हेल्प इन द ऑक्सीडेशन रिएक्शंस. रिडक्टेजेस मीन्स इट इज गोइंग टू हेल्प इन द रिडक्शन रिएक्शन. मीन्स दैट दिस हेल्प्स इन द ऑक्सीडो रिडक्टेजेस आर द एंजाइम्स दैट विच हेल्प्स इन द रिडॉक्स रिएक्शंस, दैट इज द ऑक्सीडेशन प्लस रिडक्शन रिएक्शंस. ऑक्सीडेशन प्लस द रिडक्शन रिएक्शंस दे आर helped or they are fastened up by the help of the enzymes such as oxidoreductases. एक superficial example आप लोगों ने देनी है, that is only a hypothetical example we have to provide, okay? And that is what, if I say S being reduced here plus R which is oxidized, okay? Let's say after the reaction this will be helped in oxidation and reduction, different हो जाएगा. ठीक है, सो दिस बिकम्स आर विच इज गेटिंग ऑक्सीडाइज नाउ, सॉरी एस विच इज गेटिंग ऑक्सीडाइज नाउ एंड आर इज गेटिंग रिड्यूस्ड. ठीक है, सो ये क्या है, ऑक्सीडो रिडक्टेजेस दैट विच हेल्प इन द ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन. तो पहले आप लोगों ने ये रिडॉक्स रिएक्शंस केमिस्ट्री में लिखी हुई होंगी है ना, तो उसमें से हम लोग देख सकते हैं दैट इज ऑक्सीडेशन रिएक्शंस आर व्हाट, दैट विच इन्वॉल्व्स द एडिशन ऑफ द ऑक्सीजन एंड रिमूवल ऑफ द हाइड्रोजन है ना, एंड वॉट आर द रिडक्शन रिएक्शन, दे आर द वंस इन विच द हाइड्रोजन इज इन्वॉल्व एंड ऑक्सीजन इज गिवन आउट, सो दैट आर द रिडक्शन रिएक्शन. सो टूगेदर हाउ दे आर द रिएक्टेंट्स, दे आर रिएक्टिंग टूवर्ड्स द रिडॉक्स रिएक्शन, हाउ दे आर प्रोड्यूसिंग द प्रोडक्ट्स, दैट इज द वन रिएक्शन विच आर कॉल्ड एज द रिडॉक्स रिएक्शन. एंड हु इज हेल्पिंग देम, हु इज हेल्पिंग इन दिस पर्टिकुलर रिएक्शन इन बायोलॉजिकल मीन्स, दैट आर द ऑक्सीडो रिडक्टेजेस. So this is only a hypothetical example. Okay, we have to just add on the hypothetical examples because otherwise we can't. We don't have that many reactions. We have not studied biological reactions. उतनी सारी हमने पढ़ी नहीं है कि जो हम इनको सब में add on कर सकें. ठीक है. So this is the first kind of the enzyme that are called as the oxidoreductases. Done. Now the second are the trans Pyrases. As the name is saying, फिर से एजेस आ गया ना पीछे. ठीक है, सो वॉट इट हैज टू डू इज ट्रांसफर. ट्रांसफर वॉट, ट्रांसफर द आर ग्रुप, फंक्शनल ग्रुप. ठीक है, यहाँ पे आर इज नॉट अ फंक्शनल ग्रुप. ओके, आर डज नॉट रिप्रेजेंट अ फंक्शनल ग्रुप. ओके, सो इफ आई से दैट देयर वॉज अ फंक्शनल ग्रुप विच इज एडेड टू द एस, राइट, एंड आई एड सम अदर सबस्ट्रेट टू इट, दैट इज एस डैश. ओके, then what is going to be happen, that is after the addition of the transferases, this R group is going to be transferred from one substrate to the another substrate, you know? So as a result there will be the formation of S dash R bond, that is a transfer of one, you can say a specific group. R group is a specific group. Okay, it's a specific group which has been transformed from one substrate to the another. Okay, these are the transferases. Okay, the second type of the enzymes. The third are the hydrolases. Hydrolases. What are hydrolases now? That is which helps in the
completion of the reaction with the help of the addition of the water molecules. ठीक है, तो water molecules यहाँ पे add करने हैं. But also the reaction to be completed is that is breaking down of one reactant form into the another product form. वो तो चलेगा ही. Substrate से product बनेगा, लेकिन with the help of the addition of water molecules. These are the categorized reactions with the hydrolysis. Okay. So substrate along with this, there is some of the components that which are added. But in the presence of the hydrogen or sorry water, this gets to be broken down. The S is, let's say there was a compound, a complex that is of S and S dash. Okay, the major component, the major compound has been broken down in the presence of water, that is adding water to it, and the resultant has been S and S dash gets separated. मतलब जो पहले bonded था अब वो separate हो गया है. That is the breakdown of the larger molecules into the smaller simpler ones with respect to the addition of water. So what is main here is hydrolysis that helps to add water to it. Okay, right. Here one thing is noticed that the bond is being broken down. है ना, hydrolysis जो होते हैं वो water की presence में bond तोड़ते हैं. एक और enzymes है हमारे पास, they are called as the lyases. Ligase जो होते हैं वो glues होती हैं. Lyase. LYASE, ठीक है, फिर से एजेस है ना, तो लाइएजेस भी यही करेंगे, यानी कि उन्होंने भी ऐसे कॉम्पोनेंट्स तोड़ देने हैं, बॉन्ड्स तोड़ देनी है, बट नॉट इन्वॉल्विंग द वॉटर इन इट. इफ द वॉटर इज इन्वॉल्व इन अ रिएक्शन देयर द बॉन्ड्स आर बीन ब्रोकन डाउन है ना टू रिजल्ट इन टू द पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स. इफ द वॉटर इज बीन इन्वॉल्व द रिएक्शन आर कॉल्ड एज हाइड्रोलाइसिस. बट इफ नो वॉटर इज बीन इन्वॉल्व द रिएक्शन they are called as a lyase type of the enzymes which are added to that particular breaking down of the bonds. Let's say we have two of the carbon compounds which were having X and Y attached to it. Now these covalent bonds have been broken down. ठीक है, X और Y की bonds जो है वो अलग हो गई, वो टूट गई. और जो जो C है इसने अपनी proper जो valency है उसको complete करके new products बना रहे हैं, and X and Y they are released out. है ना, सेपरेटली. ऐसा नहीं है अब आप एक्स और वाई को जोड़ दोगे, ऐसा नहीं करना. ठीक है, अंटिल अनलेस दे वर नॉट हैविंग एनी बॉन्ड इन बिटवीन यू कांट कंबाइन दीज. ओके, दे आर फ्रीड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर एज दे वर सेपरेट वंस. सो दिस इज सीसी बॉन्ड्स. दैट इज यहाँ पे हुआ क्या, लाइएसिस में हुआ क्या, दैट इज द ब्रेक डाउन. दिस बॉन्ड वॉज ब्रोकन डाउन, दिस बॉन्ड वॉज ब्रोकन डाउन, है ना. द बॉन्ड विच इज ब्रोकन डाउन दैट इज द कार्बन के साथ एक्स और वाई की बॉन्ड, एंड रिजल्टिंग इन टू द फॉर्मेशन ऑफ द सी डबल बॉन्ड सी. बट दिस डज नॉट इन्वॉल्व द वॉटर. हाइड्रोलाइसिस इन्वॉल्व द वॉटर्स प्रेजेंस फॉर द ब्रेकिंग डाउन ऑफ दीज बॉन्ड्स. ओके, नेक्स्ट आर द आइसोमेरेजेस. आइसोमेरेजेस आप लोगों ने पढ़े हुए हैं पहले, दैट आर विच आर गोइंग टू इंटरचेंज द आइसोमेरिक फॉर्म्स, है ना. ग्लूकोज 6 फॉस्फेट से फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट बनता है, दैट इज इन द प्रेजेंस ऑफ द आइसोमेरेज. या फिर आप लोगों ने ढैप गैप पढ़ा, दैट इज अगेन इन द प्रेजेंस ऑफ आइसोमेरेज. नाउ हियर यू कैन गिव द एग्जाम्पल ऑफ द वन विच यू हैव रेड, है ना. सो प्रॉपर ढैप एंड गैप दैट इज बीन आइसोमेरिक फॉर्म्स, सो दे आर विद द हेल्प ऑफ आइसोमेरेजेस. जहां पे आप लोगों ने जितना का पढ़ी है रिएक्शंस, उतनों में आप लोग तो एटलीस्ट एग्जाम्पल्स जो है वो बायोलॉजिकल रिएक्शंस की दे सकते हैं, एंड इफ नॉट यू कैन गिव दीज टाइप ऑफ द हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल्स एज वेल. ओके, डन, राइट. वन आई ऑल्सो स्पोक अबाउट द लाइगेजेस. ना, लाइगेजेस क्या होते हैं, वो ब्रेकिंग डाउन होते हैं. लाइगेज क्या होते हैं, दे आर द फॉर्मिंग द बॉन्ड्स, मीन्स ग्लू. दे एक्ट एज अ ग्लू, मतलब बॉन्ड्स बनाने वाले. ठीक है, जैसे ये कार्बन में अगर डबल बॉन्ड की हम बात करें वो बनी है, या फिर अगर एक्स और वाई अलग हो गए तो इन दोनों ने बॉन्ड बना लिया, है ना. तो दैट इज वॉट विद द हेल्प ऑफ द लाइगेज. ठीक है, फिलहाल तो यहाँ पे नहीं, बट अदरवाइज लाइगेजेस. लाइगेजेस आर वॉट विच आर गोइंग टू प्रोड्यूस सर्टन बॉन्ड्स. सो यू कैन से which helps in bonding. Covalent bonding is provided by these ligases. Okay, ligases you will be studying in 12th class also, and that is with respect to the rDNA technology. Biotechnology mein
लाइगेजेस का रोल आएगा, डीएनए के अंदर लाइगेजेस का रोल आता है, जहां पे न्यूक्लियोटाइड्स वगैरह हमने बोले ना, न्यूक्लियोटाइड्स फिक्स हो जाते हैं एंड दे गेट बॉन्डेड. ठीक है, तो व्हाट्स एवर द बॉन्ड्स दे आर बीइंग फॉर्म, तो वो बॉन्ड्स ऐसा नहीं है कि डीएनए एक ही बारी में सारा का सारा बॉन्ड अप हो जाता है और वो न्यूक्लियोटाइड्स के साथ दैट सिंपली फॉर्म्स द डीएनए फुल स्ट्रैंड, ऐसा नहीं है. वो कुछ कुछ पोर्शंस बनाता है. ठीक है, और जो बाकी के स्ट्रैंड, जैसे दिस इज सपोजिंग वन सिंथेसाइज स्ट्रैंड ऑफ द डीएनए एंड अदर इज दिस वन. ठीक है, तो ये बीच में ये गैप रह गया ना, दूसरा हाथ है मेरा ये वाला है, तो ये डीएनए का स्ट्रैंड इतना बना, लेकिन ये जो बीच में गैप रह गया दैट इज टू बी लाइगेस्ड. ठीक है, उसको भी तो बॉन्ड अप करेगा ना, तभी तो ये कंप्लीट बिग फ्रेगमेंट्स बनेंगे, डीएनए के स्ट्रैंड्स बनेंगे. सो दैट इज ऑल्सो हेल्प्ड बाई दीज एंजाइम्स दैट आर द लाइगेसेस. सो दिस टाइप ऑफ द रिएक्शंस, नॉट एक्चुअली द रिएक्शंस बट ऑल्सो द प्रोसेसेस दैट विच विल बी फर्दर स्टडीड, यू विल बी स्टडिंग दिस इन द 12th स्टैंडर्ड. ठीक है, दीज आर नॉट इन द फॉर्म ऑफ द रिएक्शंस, दो है तो रिएक्शंस ही हैं, लेकिन आप लोगों ने रिएक्शन फॉर्म में नहीं पढ़नी, बट दैट आर द स्टेप्स ऑफ द पर्टिकुलर प्रोसेसेस, ओके, विच आर हेल्प्ड बाय द एंजाइम्स कॉल्ड लाइगेसेस, राइट. बायोटेक्नोलॉजिकली तो इनको मॉलिक्यूलर ग्लूज बोलते हैं, मॉलिक्यूल्स में जोड़ लाने के लिए, बॉन्डिंग्स करने के लिए, तो दे आर कॉल्ड एज अ मॉलिक्यूलर ग्लू, ओके. सिमिलरली वी हैव द न्यूक्लियसेस विद रिस्पेक्ट टू द ये बायोटेक्नोलॉजी, आरडीएनए टेक्नोलॉजी, वी हैव न्यूक्लियसेस. न्यूक्लियसेस क्या करते हैं, एंडो एंड एक्सो न्यूक्लियसेस दो टाइप्स के होते हैं. न्यूक्लियस क्या करते हैं, दे हेल्प टू ब्रेक द बॉन्ड. ठीक है, दे आर कॉल्ड एज अ मॉलिक्यूलर सीजर्स, उनको सीजर बोलते हैं, मतलब दे हैव टू ब्रेक द बॉन्ड, कट द बॉन्ड्स एट पर्टिकुलर साइट्स. ठीक है, सो देर आर नंबर ऑफ एंजाइम्स, राइट, बट अ फ्यू ओनली यू हैव टू स्टडी. द वंस विच यू नो प्रॉपरली विद द एग्जाम्पल, यू कैन राइट द एग्जाम्पल, अदरवाइज यू कैन प्रोवाइड अ hypothetical example like this, okay. So this was about the classification of the enzymes. Any question to anyone? Anji, it's easy, okay. Now the last topic, that is of the different parts of an enzyme, that which actually helps in its activity. हम लोगों ने अभी तक पढ़ा कि जो एक enzyme है उसका basic structure हम लोगों ने पढ़ लिया. It can be in the form of chemically bonded forms में अगर हम देखें, so it is either in the form of a linear chain proteins that are the primary structure. Structure wise agar hum baat kare to that is secondary, tertiary and quaternary. Par enzyme jo ek catalysis ka ek role play karta hai, yani usne jo catalyzation jo help karni hai, yani ki fasten up the rate of reaction karna, uske liye there are the enzymes that which are actually the proteinaceous compounds, hai na, but there are a few enzymes that which does not work alone as a only protein compound. समझ आई? जैसे मैंने बोला कि कुछ तो enzymes, जैसे अभी हमने पढ़े, तो ये क्या है, ये directly involve हो जाते हैं. ठीक है, ये enzymes हैं जो एक enzyme एक reaction को catalyze कर रहा है. ठीक है, वो है हमारा protein molecule. तो usually एक जो enzyme होता है उसके अंदर एक proteinaceous part होता है जो कि वो एंजाइम की कैटेगरी है, यानी कि स्ट्रक्चर है, प्रोटीन है, ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स, इतना हमने पढ़ा, है ना. बट देयर आर सर्टेन एंजाइम्स दैट व्हिच डज नॉट ओनली इन्वॉल्व द प्रोटीन. प्रोटीन तो है पर साथ में कुछ नॉन प्रोटीनेशियस कंपाउंड भी है उसके अंदर. सो दैट इज, दिस हैज टू बेसिक पोर्शंस, दैट इज वन बीइंग प्रोटीन एंड अदर बीइंग अ नॉन प्रोटीनेशियस मॉइटी और अ कंपोनेंट. ओके, समझ आया? तो ऐसे एंजाइम्स को हम लोग नाम देते हैं एज, दिस इज वन एंजाइम, दिस इज वन एंजाइम, राइट. हियर दीज एंजाइम्स विल बी कॉल्ड एज इधर कॉन्जुगेट एंजाइम्स, वी कॉल देम एज कॉन्जुगेट एंजाइम्स और होलो एंजाइम्स. ठीक है, दीज आर द स्पेशल एंजाइम्स दैट विच वर्क इन द प्रेजेंस ऑफ अ नॉन प्रोटीन कॉम्पोनेंट एज वेल. ओके, मतलब ऐसे एंजाइम्स जो होलो एंजाइम्स है, हमें प्रोटीनेशियस कंपाउंड प्लस नॉन प्रोटीनेशियस कंपाउंड दोनों प्रेजेंट. ठीक है, इन दिस होलो एंजाइम व्हिच इज नॉट जस्ट मेड अप ऑफ द प्रोटीन मॉलिक्यूल दैट इज द प्रोटीन कंपोनेंट, इट आल्सो कैरीज द नॉन प्रोटीनेशियस कंपाउंड. हियर द प्रोटीन कंपोनेंट इज कॉल्ड एज द एपो एंजाइम. व्हाट डू वी कॉल दिस प्रोटीनेशियस कंपाउंड? Apo enzyme, APO enzyme, Apo enzyme, and the non-proteinaceous compound is called as a cofactor. अब मतलब क्या है इसका? Cofactor का मतलब है, co means which is a compound,
है ना, इट्स अ फैक्टर विच हैज टू बी अकॉम्पेंड. नाउ व्हाट इज हैपनिंग इज दिस प्रोटीन हैज टू कैटालाइज. वी नो द एंजाइम्स, दे आर द प्रोटीन्स, है ना. तो एंजाइम, ये वाला एंजाइम जो हॉलो एंजाइम है, इसने प्रोटीन ने काम करना है, अपना रोल प्ले करना है, कैटालिसिस ऑफ द रिएक्शन करना है, ठीक है. यानी एपो एंजाइम पार्ट ने काम करना है. बट ऐसे जो एंजाइम्स हैं, हॉलो एंजाइम्स हैं, उनमें ये कल्ला काम नहीं कर सकता, जिसकी वजह से ये को फैक्टर वहां पे होना जरूरी है, ठीक है. को फैक्टर ऑलवेज टू बी कंप्लीट, राइट. द को फैक्टर्स दे आर फर्दर ऑफ थ्री वैरायटीज. राइट डाउन, को फैक्टर्स जो हैं वो भी आगे फर्दर तीन कैटेगरीज के हैं. वन आर द प्रोस्टेटिक ग्रुप्स, सेकेंड आर द को एंजाइम्स, and the third are the metal ions. Okay, cofactor bhi aage three categories mein divided hai, prostatic group, coenzyme and the metal ions. ab ye kya hai, these are the non proteinaceous components. pehli cheez to clear hai kyunki ye cofactor, theek hai. non proteinaceous component jo ki is apoenzyme ke sath bilkul tightly juda pada rehta hai taki ye kaam kare, कैटालिसिस का काम करे. तो दैट वन विच इज द नॉन प्रोटीनेशियस मॉइटी ऑफ द होलो एंजाइम विच इज टाइटली बाउंड टू एन एपो एंजाइम इज कॉल्ड एज अ प्रोस्टेटिक ग्रुप, ठीक है. द वन विच इज टाइटली बाउंड मतलब एपो एंजाइम को फैक्टर का वो पोर्शन, वो पार्ट जो एपो एंजाइम के साथ हमेशा जुड़ा रहता है ताकि ये आगे अपना एंजाइमेटिक एक्शन जो है वो क्रिएट कर सके, दैट इज कॉल्ड एज अ प्रोस्टेटिक ग्रुप, राइट. The one which usually enters or makes a company with this apoenzyme only when the catalysis has to take place. मतलब जब वो काम होने वाला है, यानी कि एंजाइम पहले प्रेजेंट है, सबस्ट्रेट प्रेजेंट है, उन्होंने लॉक इन की हाइपोथेसिस कर लिया, लेकिन अब एक्शन शुरू होने वाला है, उस समय पे जो आता है दैट इज अ कोएंजाइम. हैव यू स्टडीड कोएंजाइम एनीवेयर बिफोर दिस चैप्टर, इन एनी ऑफ द अदर चैप्टर्स हैव यू स्टडीड? इफ यस देन प्लीज टेल मी वेयर हैव यू स्टडीड अ coenzyme, where have you heard about this coenzyme? And can anyone please tell me? Raise your hand. Ramanjeet again. What about the others? Have you not studied for your exams? PT3 mein taiyari ki nahi thi? Haan ji Ramanjeet. I'm acetyl coenzyme. Gateway pathway reaction. हाँ, Krebs cycle में gateway pathway पे, very right. गेटवे पाथवे पे जब भी ग्लाइकोलिसिस से क्रेब्स साइकिल में एंटर करता है, गेटवे पाथवे पे कोएंजाइम ए ऐड करते हैं हम, है ना. तो एसिटाइल कोएंजाइम ए बन जाता है कॉम्प्लेक्स, राइट. सो देयर इट इज फॉर द कैटालिसिस, मींस व्हेन द ग्लाइकोलिसिस हैज टू बी लेफ्ट एंड क्रेब्स साइकिल हैज टू टेकन ओवर, दैट हैज टू कंटिन्यू विद द पाइरूवेट मॉलिक्यूल्स, है ना. तो पाइरूवेट के साथ पाइरूवेट डीहाइड्रोजनेज एंजाइम करता है, एसिटाइल कोएंजाइम में जो है वो कॉम्प्लेक्स बनता है, एंड फर्दर इट एंटर्स इनटू द क्रेब्स साइकिल, है ना. तो वहां पे ये कोएंजाइम ए की एंट्री होती है, क्योंकि वहां पे इसमें क्या है, अपना एक्शन क्रिएट करना, ठीक है. पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज, अगेन एन एज, एज मींस इट्स एन एंजाइम, ठीक है. तो पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज वाज एन एपोएंजाइम काइंड ऑफ द एंजाइम व्हिच वाज यूज्ड, एंड व्हेन इट वाज यूजिंग दैट पर्टिकुलर रिएक्शन, जैसे ही उसने अपना सारा काम खत्म करके कैटालिसिस वाला काम शुरू किया, तो कोएंजाइम ए ने अपना जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो प्रोवाइड कर दी, ठीक है. एंड द थर्ड को फैक्टर्स आर इन द फॉर्म ऑफ द मेटल आयंस. मेटल आयंस क्या है? दे आर लाइक द, आप लोगों ने वो पढ़ी है ना, न्यूरोमस्कुलर जंक्शंस पे कैल्शियम आयंस है, डायकेटाइनिक आयंस हो गए, या जिंक हो गया, या मैग्नीशियम हो गया. सो दीज आर वॉट, दीज आर सर्टन मेटल्स आयनिक फॉर्म में जो कि इन्वॉल्व होते हैं फॉर पर्टिकुलर रिएक्शन. दे प्ले देयर ओन सिग्निफिकेंट रोल, एज इन द कैल्शियम आयन, आप लोगों ने मस्कुलर जंक्शन पे पढ़ा दैट द कैल्शियम आयन्स दे कम एंड दे डीमास्क द ट्रोपोनिन्स फॉर द बाइंडिंग ऑफ द मायोसिन मॉलिक्यूल्स, है ना. ये आप लोगों ने पढ़ी ये सारी जनरेशन. तो कैल्शियम आयन्स आए, उन्होंने डीमास्किंग करा, देन ओनली द कॉम्बिनेशन वॉज फॉर्म्ड एंड हेंस द प्रोसेस वॉज फर्दर फॉलोड, है ना. तो वहां पे मेटल आयन्स का एक मेन रोल था. तो वो मेटल आयन्स क्या कर रहे थे वहां पे, दैट इज देवर ऑल्सो द को फैक्टर्स विच वर एक्चुअली हेल्पिंग इन सम और द अदर वे द एंजाइम्स, दैट इज टू मेक अ पर्टिकुलर प्रोसेस टू गो ऑन इन अ स्मूथ वे, है ना. सो दीज आर ऑल द नॉन प्रोटीनेशियस कंपाउंड्स दैट मे अकंपनी अ प्रोटीन दैट इज एन एंजाइम फॉर इट्स इफेक्टिव फंक्शनिंग, ठीक है.
प्रोस्थेटिक हर समय साथ रहेगा, टाइटली बाउंड रहेगा, कैटालिसिस में हेल्प करता है, ये फंक्शंस जनरेट करने में हेल्प करता है, प्रोसेस को इनिशिएट करने में हेल्प करता है, और कोएंजाइम सिर्फ उसी समय पहुंचता है जब भी मतलब उसी समय एक्टिव होता है या इफेक्टिव होता है जब ही कैटालिसिस का एक्चुअल एक्शन जो है वो हैपन होगा, ठीक है। सो दीज टर्म्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, व्हाट आर द होलो एंजाइम्स, व्हाट आर एकोएंजाइम्स, व्हाट आर द कोफैक्टर्स एंड व्हाट आर द वेरियस these terms and what are their meanings and what are their roles. Anji, is it clear? All these terms are clear to you all? Any doubt, any confusion? Anyone? Yes? Anybody having any doubt, any confusion? No doubts? No confusions? Well, with this we finish this chapter, that is of biomolecules. Now it is completely finished. And after this, we are going to start with the photosynthesis. Anyone having any doubt from this, please tell me.